Hello everyone, I welcome you once again to another special session whereby today we will be talking about privatization of public sector banks. So why are we talking about this? So recently RBI has released an article under its monthly bulletin for the month of August 2022 whereby it has provided an alternative perspective to privatization of public sector banks. Now why are we studying this? So let us see the importance of this topic in your examination. Now there can be two important phases of your examination. First is the descriptive part and second is your interview. In the descriptive part, there can be a question whether privatization is good or bad for the economy, or what is your opinion in that. So in that topic or in that question, you can put on certain points from here ki ye 4-5 points aur ye aapne wahan pe present kar diya. Now this will provide an edge to your answers. Agar kisi ne nahi padha hoga, usko sare points nahi pata honge. Secondly, if we talk about the interview phase, if suppose an interviewer asks you questions regarding privatization, then you can quote that RBI in one of its article has stated ki ye reasons hain jiski wajah se privatization is always not a good idea, or is it a good idea or a bad idea. So the pros and cons of having privatization, today we will talk about it in this very video. So let's get started. But before that, this is the live classes schedule. If you have still not seen, then you can please go and visit our website. Apart from that, if you've still not downloaded our app, you can do so by going on to the Google Play Store. All of these features, such as getting live video classes, daily quizzes, topper strategies, past year papers, all of these features are provided at one place, that is the anujindal.in app. So let's talk about privatization of public sector banks. Agar aapko kaha jaye that if you have an option to open an account in, let's say, SBI, and the other option is to open an account in Kotak Mahindra Bank, which one would you prefer? Now, if I understand your whatever your intention would be, so there can be two major type of people. The first one would prefer SBI because it provides safety and security, and plus there is an assurance ki haan kuch hoga to sarkar dekh legi. Dusra aata hai Kotak Mahindra Bank. Now people who are riskier, who likes taking risk in that sense, aur jinko pata hai ki haan ye bhi theek tak perform kar raha hai, let's put my money here because it is offering a higher rate of interest. Secondly, logon ke andar ye bhi perception rehta hai ki jo private sector banks hain, they are more efficient. Efficiency in the form of ki they wo acche se perform karte hain apne kaam. Dusra, wahan pe salary logon ko zyada mil jati hai. Thirdly, there is efficiency because private organization altogether. Theek hai, ab let's just take a U-turn and understand what RBI has to say in its article. RBI ne kya baat ki hai privatization ke bare mein. Ab hum hamesha ye kehte hain ki private sector banks hain, they are more efficient, ya fir profit maximization is more in case of private sector banks. Iske alawa hum ye bhi bolte hain that it is the private sector banks which is adding up to the growth or to the per capita income of the individual. But what about the role of banks in the financial inclusion aspect? So if we talk about financial inclusion, in that case it is the public sector banks who have played a major role in providing or enhancing the welfare of the economy. Agar welfare point of view se dekhen, it is the public sector banks jinhone financial inclusion mein bahut zyada help kiya hai. Secondly, if we talk about the social view approach as given by the economists such as Stiglitz and Atkinson, unhone bataya ki agar hum social view se dekhen, then it is the government owned enterprises, it is the state owned enterprises that contributes to the economic development of the country. This is because at times of risk, at times of recession or in any other times, it is the public sector banks that are more resilient. वो रेजिलियंसी प्रोवाइड करते हैं एंड दे आर इन अ बेटर पोजिशन टू हैंडल एनी काइंड ऑफ साइक्लिकलिटी. तो एनी टाइप ऑफ डिसबैलेंसेज या फिर फ्लक्चुएशंस हैं वो पब्लिक सेक्टर बैंक्स अच्छे से हैंडल कर पाते हैं. ठीक है, उसके अलावा
It provides macroeconomic stability. So the public sector banks, they provide more of the macroeconomic stability. Kaise? Because they are less pro-cyclical or they are counter-cyclical. साइक्लिकैलिटी का क्या मतलब होता है, प्रो साइक्लिकैलिटी का क्या मतलब होता है? प्रो साइक्लिकैलिटी मीन्स दैट द इकोनॉमिक सिचुएशन और द इकोनॉमिक वेरिएबल्स आर फ्लक्चुएटिंग वेरी रैपिडली. तो इन दैट केस इट कैन बी इन एनी ऑफ द बिजनेस इकोनॉमिक, जो हमारा इकोनॉमिक साइकिल है या बिजनेस साइकिल है, जहाँ पे रिसेशन, बूम, पीक पीरियड होती है, या फिर वहाँ पे रिसेशन हो गया, डिप्रेशन हो गया, देन यू हैव पीक पीरियड या फिर बूम पीरियड. तो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन जब होती है, अगर हम उस चीज़ को देखें, देन इट इज़ द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स दैट कॉन्ट्रीब्यूट मोर टू दैट ऑफ द फ्लक्चुएशंस, क्योंकि उनके केस में, इन केस ऑफ प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, दे आर ओनली कंसर्न अबाउट गेटिंग और मैक्सिमाइजिंग देयर रेवेन्यू. उनका जो एंटायर ऑब्जेक्टिव या मोटिव रहता है, दैट इज़ टू हैव मोर ऑफ द प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होता है. पर वी टॉक अबाउट द पब्लिक सेक्टर बैंक्स, उनका ऐसा नहीं होता. वेदर इट इज़ अ बूम पीरियड और रिसेशन पीरियड, वो हमेशा एग्रीकल्चरल सेक्टर को लेंड करेंगे, इंडस्ट्रियल सेक्टर को लेंड करेंगे. बट इफ यू टॉक अबाउट द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, उनकी ज़्यादातर लेंडिंग प्राइवेट सेक्टर्स को ही होगी. सो दैट इज़ द प्रो साइक्लिकैलिटी नेचर ऑफ द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स. नाउ हियर पीवी, V stands for the private sector banks and PSB stands for public sector banks. Ab there are certain indicators jiske basis pe ye kaha ja raha hai that public sector banks are the ones that are contributing more to financial inclusion. Ab ye kya kya hai? The first and foremost is the number of bank branches. Agar hum bank branches ki baat kare, so in case of rural areas, you can see it is the public sector banks that are having around 33% of its total bank branches in the rural areas. However, if you talk about the private sector banks only contributes or has only 20% of its branches in rural areas. And we all know ki it is the rural areas jahan pe abhi tak financial inclusion properly nahi pahuncha hai. So if you are not having more of the branches, plus wahan pe Why? What is the reason that private sector banks are not opening of branches in the rural areas or in the semi-urban areas? It is for the major reason ki wahan pe unki profitability kam ho jati hai, wahan pe cost unka zyada hota hai, operational cost kafi zyada ho jati hai, because network issue ho sakta hai ya fir baki cheeze, logon ko educate karna, financial awareness phailana, in sab ki wajah se the private sector banks try to have more of the branches in the metropolitan or urban areas. Wahan pe inki share dekho kitni zyada hai. But in case of the rural areas, it is the public sector banks that are having a higher number of shares. Now second we'll talk about is rural lending or providing of credit. So if we see the figures, then you can see that around 63% of the entire lending, of the entire rural lending, is from the public sector banks. So it is the public sector banks. Ab yahan pe dekho, blue represents your public sector banks and the orange color foreign banks and yellow color represents your private sector banks. Now our major concern is of public and the private sector banks. You can see only 16% of the total rural lending is provided by the private sector banks. However, 63% is provided by the public sector bank. In this way, it is aptly said that the public sector banks have a major role or a greater role in channelizing or having financial inclusion in India. ठीक है, अब देख लेते हैं bank branches की. Bank branches हमने देख लिया, क्रेडिट लेंडिंग देख ली रूरल एरियाज में. लेट्स सी द थर्ड वेरी इंपॉर्टेंट इंडिकेटर, दैट इज द नंबर ऑफ एटीएम्स. अगर हम प्राइवेट सेक्टर बैंक्स की बात करें, देन दे हैव अ मेजर शेयर ऑफ एटीएम्स इन द मेट्रोपॉलिटन सिटीज. मेट्रो सेंटर्स में दे हैव अराउंड 40% ऑफ द टोटल एटीएम्स इन द मेट्रोपॉलिटन सिटीज. हाउएवर इफ यू टॉक अबाउट द रूरल एरियाज या फिर semi-urban and in for that matter even the urban centers,
it is the public sector banks that is in the blue color that are having more of the ATMs in the rural areas. And for that matter, it is more than twice. Public sector banks are having more than twice of what a private sector bank is having in case of number of ATMs. इसके अलावा अगर हम बात करें बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स की, अब ये बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स होते क्या हैं? तो दे आर बेसिकली एन एजेंट, बैंक के एजेंट की तरह काम करते हैं. दे हैव देयर ओन स्मॉल सेंटर, जो भी कह लो, एक छोटी सी ओपनिंग होती है, एक आउटलेट होती है, एंड दे एक्ट एज एन एजेंट ऑफ द बैंक एंड दे प्रोवाइड वेरियस फाइनेंशियल सर्विसेज, सच एज आपका कोई बैंक अकाउंट खुलवाना है, आधार की रजिस्ट्रेशन करनी है, आधार को बैंक अकाउंट से लिंक करना है, पैन कार्ड को लिंक करना है. ऑल ऑफ दीज एक्टिविटीज, ऑल ऑफ दीज फाइनेंशियल सर्विसेज आर प्रोवाइडेड बाय दिस बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स. अगर इनकी बात करें कि विलेज में, टॉक अबाउट द रूरल एरियाज एंड स्पेसिफिकली इन विलेज, लेट्स सी द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ द पब्लिक सेक्टर बैंक्स एंड द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स. यू कैन सी द ह्यूज डिफरेंस. आपको डिफरेंस दिख रहा होगा कि जो हमारे पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, दे हैव अराउंड 1600, अराउंड 35 lakhs ऑफ बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, जबकि जो हमारे प्राइवेट सेक्टर बैंक है उनका शेयर कितना कम, 50,000, 1/5 भी नहीं है, राइट? सो दिस इज द स्टेटस ऑफ द बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स इन इंडिया, एंड दिस इज द रीजन व्हाई वी से दैट द पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैव अ मोर बेटर रोल टू बी प्लेड इन द फाइनेंशियल इंक्लूजन एस्पेक्ट. तो रूरल एरियाज में, विलेजेस में, इट इज़ द पब्लिक सेक्टर बैंक्स दैट इज़ प्रोवाइडिंग इंक्लूजन ऑफ द फाइनेंशियल सर्विसेज. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द रोल ऑफ पब्लिक सेक्टर बैंक्स इन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रधानमंत्री जनधन योजना. तो आपको इस टेबल के थ्रू ये समझ आ रहा होगा दैट अराउंड 46 करोड़ बेनिफिशरीज और 46 करोड़ पीपल हैव बीन ब्रॉट और हैव बीन बैंक्ड अंडर द प्रधानमंत्री जनधन योजना. 46 करोड़ लोगों को बैंक अकाउंट खोल के हमने दे दिया प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंदर. आउट ऑफ विच, आउट ऑफ दिस 46, 36 अराउंड 78%, 46 करोड़ लोग हैं, इनको किसने बैंक किया है? इट इज़ द पब्लिक सेक्टर बैंक्स, इट इज़ द पब्लिक सेक्टर बैंक्स. पब्लिक सेक्टर बैंक्स ही हैं जिन्होंने इतने सारे लोगों को, 36 करोड़ लोगों को बैंकिंग सेक्टर में, फॉर्मल बैंकिंग एम्बिट के अंदर लाया है. एंड दिस इज अराउंड 78% ऑफ द टोटल फाइनेंशियल इंक्लूजन डन अंडर द प्रधानमंत्री जनधन योजना. और ये डेटा भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है, वेरी ऑथेंटिक डेटा. अगर हम प्राइवेट सेक्टर बैंक्स की बात करें, उन्होंने जस्ट 1.3 करोड़ लोगों को बैंक किया है अंडर दिस स्कीम, दिस वेरी स्कीम. नाउ इफ यू टॉक अबाउट द नंबर ऑफ पीपल इंक्लूडेड एट द रूरल और सेमी अर्बन एरियाज, तो आप देख सकते हो कि इस 36 करोड़ में पब्लिक सेक्टर बैंक्स ने अराउंड 60% लोगों को, दैट इज 22 करोड़ लोगों को जिनकी अकाउंट खुलवाई है, वो रूरल और सेमी अर्बन एरियाज में खुलवाई है. तो अगर हम बोलें कि रूरल एरियाज तक जो बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड किए गए हैं, इट इज़ बिकॉज ऑफ दिस पब्लिक सेक्टर बैंक्स. अगर जितने भी हमारे अभी पब्लिक सेक्टर बैंक्स रह रहे हैं, अगर ये ना होते तो शायद ये फाइनेंशियल इंक्लूजन आज की डेट में ना हो रही होती, क्योंकि यू कैन सी द परफॉर्मेंस ऑफ द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स. इनकी कॉन्ट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा कम है इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ द फाइनेंशियल इंक्लूजन पार्ट, बी इट इन द नंबर ऑफ ब्रांचेज, नंबर ऑफ ATMs, या फिर आपके बेनिफिशियरीज ओपनिंग ऑफ अकाउंट अंडर दिस वेरी स्कीम. अब हम बात करते हैं प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग की. यहाँ के केस में व्हाट इज द क्राइटेरिया, यहाँ का क्या सिनेरियो है इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ द पब्लिक सेक्टर बैंक्स एंड द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, ठीक है? पब्लिक एंड प्राइवेट की हम यहाँ पे अब बात कर लेते हैं. तो अगर हम प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग की बात करें, तो प्रायोरिटी सेक्टर्स आप सबको पता होगा, दीज आर सर्टन एरिया, सर्टन सेक्टर्स जिसको RBI ने या फिर गवर्नमेंट या दोनों ने मिलके आइडेंटिफाई किया है कि इन एरियाज को हमें खास ध्यान देना है, इन एरियाज पे स्पेशल इंपॉर्टेंस प्रोवाइड करना है, बिकॉज दीज आर द एरियाज दैट आर गोइंग टू लीड टू अ ग्रोथ
ग्रोथ इन द इकोनॉमी ऑफ योर कंट्री. इंडिया की ग्रोथ स्टोरी में जिनका ज़्यादा हाथ होगा या हिस्सेदारी होगा, इट इज़ दीज सेक्टर्स. एंड दिस सेक्टर्स आर वेरी क्रिटिकल एज वेल एज चैलेंजिंग. दिस सेक्टर्स आर योर एग्रीकल्चरल सेक्टर्स, इंडस्ट्रियल सेक्टर्स, फिर आपके MSMEs हो गए, एजुकेशन वाली सेक्टर हो गए. दे आर सर्टन लिस्ट ऑफ सेक्टर्स दैट जिनको ये बोला जाता है दैट दे कॉन्ट्रीब्यूट टू दी ओवरऑल ग्रोथ ऑफ द इकोनॉमी. ये हो गए हमारे प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग. इसीलिए RBI ने मैंडेट किया है ऑल द बैंक्स टू लेंड सर्टन प्रोपोर्शन टू दीज प्रायोरिटी सेक्टर्स. तो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के लिए कुछ 40% की लिमिट है. 40% उनकी जो भी लेंडिंग होनी चाहिए वो प्रायोरिटी सेक्टर में लेंड करना चाहिए. बट अब देखो यहाँ पे आता है एक नया पिक्चर. Now this PSL, that is Priority Sector Lending, Organic and PSLC, Priority Sector Lending Certificates. अब ये जो private sector banks हैं, अगर हम वैसे ही देखें तो if you see the picture, then in case of agriculture में आप देखो private sector banks की contribution देखो कितनी है. तो this is PSL and PSLC traded. अब PSLC traded की बात करते हैं. PSLC traded क्या होता है? सपोज करो कोई बैंक है, इन्होंने प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंदर इन्होंने सपोज 50% लेंडिंग कर दी PSL के अंदर, ठीक है. बट रिक्वायरमेंट क्या है कि 40% ही करनी है. अब इसका जो 10% रह रहा है, अब ये क्या कर सकता है, इस 10% को सर्टिफिकेट बना के किसी और बैंक को, डेफिशिएंट बैंक को बेच सकता है. सपोज बैंक बी, सपोज इसके पास जस्ट 30% इन्होंने PSL के अंदर लेंडिंग की है और इसको 40% मीट करना है. नाउ दिस एक्स्ट्रा 10%, द सरप्लस 10% कैन बी ट्रेडेड और कैन बी कन्वर्टेड इनटू अ सर्टिफिकेट एंड ट्रेडेड टू दिस बैंक भी जिसके पास डेफिशिएट है PSL लेंडिंग की. दिस इज नोन एज PSLC ट्रेडेड, PSLC सर्टिफिकेट. मतलब आपके पास जो भी एक्स्ट्रा लेंडिंग आपने की है PSL के अंदर, उसको आप एज ए सर्टिफिकेट बेच सकते हो इन रिटर्न ऑफ सर्टन प्रीमियम्स. ये देखा गया है जो हमारे प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं, इंस्टेड ऑफ इंक्रीजिंग देयर एफिशिएंसी या फिर अपनी एक्सपर्टीज को बढ़ाने के बजाय, व्हाट दे आर डूइंग इज दे आर परचेजिंग दिस PSLC सर्टिफिकेट. वो सर्टिफिकेट खरीद रहे हैं तो दे आर रेडी टू पे द एक्स्ट्रा प्रीमियम, क्योंकि प्रीमियम इनको हाई पे करना पड़ता होगा. PSL लेंडिंग RBI की रिक्वायरमेंट्स को तो फुलफिल करना ही है, तो यहाँ पे वो प्रीमियम पे करने को तैयार है पर खुद ये PSL लेंडिंग करने के तैयार नहीं है वो, ठीक है. तो वो मेहनत नहीं करना चाह रहे, एक्सपर्टीज नहीं लाना चाह रहे, ना ही अपनी एफिशिएंसी जिसके तहत वो PSL लेंडिंग खुद कर सकें. बजाय वो क्या कर रहे हैं, PSLC सर्टिफिकेट दे हैं प्रीमियम दे के. जितना भी झंझट है इन प्रोवाइडिंग लोन्स टू दीज एरियाज, एग्रीकल्चर, MSMEs, माइक्रो एंटरप्राइजेस, स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर को नहीं देख के, दे जस्ट परचेजिंग दी सर्टिफिकेट. अगर हम इसकी डेटा देखें तो आपको यहाँ दिख रहा होगा दैट इन केस, स्पेशली इन केस ऑफ एग्रीकल्चर एंड स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स, जो हमारे प्राइवेट सेक्टर बैंक हैं, उनकी PSLC लेंडिंग देखो, इट इज़ अराउंड 50% और 55% के आसपास इनकी वो है. बट इफ यू टॉक अबाउट द पब्लिक सेक्टर बैंक्स एंटायरली वर्क्स ऑन प्रोवाइडिंग PSL ऑर्गेनिक, खुद ही लोन प्रोवाइड कर रहे हैं रादर देन जस्ट परचेजिंग दिस सर्टिफिकेट्स. आई होप आपको ये डायग्राम समझ आ गया होगा. ब्लू रिप्रेजेंट्स योर पब्लिक सेक्टर बैंक्स एंड ऑरेंज रिप्रेजेंट्स PSLC. तो आप यहाँ पे देख सकते हो, और ये जो नीचे वाली फिगर्स हैं, दीज नेगेटिव फिगर्स शोज कि यहाँ पे कोई PSLC ट्रेडिंग नहीं हुई है. एंटायरली इट इज़ ऑफ ऑर्गेनिक PSL लेंडिंग. आई होप आपको समझ आ गया होगा. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड एंड टॉक अबाउट एफिशिएंसी. नाउ अब ये जो रिपोर्ट या फिर आर्टिकल RBI ने रिलीज किया है, दे हैव डन अ DEA एनालिसिस. व्हाट इज दिस DEA एनालिसिस? तो डेटा एनवेलप एनालिसिस है, इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं. बेसिकली एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन को यूज़ किया है, स्पेसिफिकली लीनियर प्रोग्रामिंग, और उसके बेसिस पे उन्होंने इन सारे डेटा को जनरेट किया है. अब हम बात करते हैं एफिशिएंसी की पब्लिक सेक्टर बैंक्स की. अगर एफिशिएंसी की बात करें, ये माना जाता है कि प्राइवेट सेक्टर बैंक्स आर मोर एफिशिएंट, बी इट एनी ऑफ दिस वर्क, या फिर अगर हम लेबर एफिशिएंसी की बात करें, वहाँ पे भी प्राइवेट सेक्टर बैंक्स
assumed और हमारा conception होता है, preconceived notion होता है कि वो अच्छा perform करते हैं. बट वॉट अबाउट फाइनेंशियल इंक्लूजन? अगर आपका मोटिव, सोल मोटिव प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन है, देन ऑब्वियसली इट इज़ द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स दैट आर परफॉर्मिंग मच बेटर देन द पब्लिक सेक्टर बैंक्स. बट इफ़ यू टॉक अबाउट फाइनेंशियल इंक्लूजन, इफ़ यू टॉक एफिशिएंसी इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ ब्रांचेस, नंबर ऑफ एग्रीकल्चरल लोन्स दैट यू हैव प्रोवाइडेड, नंबर ऑफ PSL लेंडिंग डन थ्रू द ऑर्गेनिक प्रोसेस, नंबर ऑफ ATMs, देन इन दैट केस इट इज़ द पब्लिक सेक्टर बैंक्स दैट हैज़ आउट परफॉर्म द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स. अब इसको हम देखते हैं इस डेटा के थ्रू. ब्लू रिप्रेजेंट्स योर पब्लिक सेक्टर बैंक्स एंड ऑरेंज योर प्राइवेट सेक्टर बैंक्स. अगर आप अब यहाँ पे देखो इनपुट आउटपुट, ये उसी लीनियर प्रोग्रामिंग DEA एनालिसिस का पार्ट है, ठीक है. अब इस DEA एनालिसिस से आपको ये पता चल रहा होगा कि इनपुट में उन्होंने कुछ एक्सपेंसेस, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस लिया है और आउटपुट में दे आर शोइंग योर इनकम, लेट्स से प्रॉफिट. और यहाँ पे ये बात कर रहे हैं हमारे फाइनेंशियल इंक्लूजन पार्ट की, ठीक है. तो अगर आप देखोगे इन केस ऑफ प्रॉफिट्स, प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर बैंक्स में इतना कुछ खास डिफरेंस नहीं है, स्पेसिफिकली फ्रॉम द ईयर फाइनेंशियल ईयर 2021 ऑनवर्ड्स. और वैसे भी इतना कुछ खास डिफरेंस नहीं है. बट वी टॉक अबाउट नंबर ऑफ ब्रांचेस, एग्रीकल्चरल लोन्स एंड एवरीथिंग. और यहाँ पे सॉरी, देर इज़ अ डिफरेंस. दिस ब्लू रिप्रेजेंट्स योर प्राइवेट बैंक्स, ये प्राइवेट बैंक्स है विद अ वी, एंड ऑरेंज रिप्रेजेंट्स योर पब्लिक सेक्टर बैंक्स. तो देखो इतना ज़्यादा डिफरेंस है नहीं. और इफ़ यू टॉक अबाउट इन केस ऑफ फाइनेंशियल इंक्लूजन, अगर आप एफिशिएंसी इस पैरामीटर पे देखते हो, then obviously it is the private sector banks, the PSBs that have been so well performing. देख रहे हो कितना major difference है इनमें. So this is what it has been talking about. Efficiency, बस पैसों में देखोगे तो private sector banks हैं. Financial inclusion perspective से देखोगे then it is obviously your private sector banks. अब आते हैं labor cost efficiency पे. तो ऐसा माना जाता है कि जो public sector banks के labor हैं या फिर एम्प्लॉयज़ हैं, दे आर लेस एफिशिएंट. ये हमारा नोशन है, पर ऐसा नहीं है. व्हाट इज़ एफिशिएंसी? एफिशिएंसी एज अगर आप देखो तो आप ऐसे मेजर करते हो, सपोज दो बैंक्स हैं ए एंड बी, एंड बोथ आर इन द सेम कंडीशन, सब कुछ सेम है इनका. इफ़ सपोज ये सेम लेवल ऑफ कंडीशन, सेम लेवल ऑफ इनपुट से 100 आउटपुट या 100 बंडल ऑफ लोन्स जनरेट कर पा रहा है, एंड ए इज़ एबल टू जनरेट ओनली 50, इसका ये मतलब हुआ कि जो ए की एफिशिएंसी है वो हाफ है बी की. दिस इज़ एफिशिएंसी, राइट? तो अगर हम लेबर कॉस्ट की एफिशिएंसी की बात करें तो इस डायग्राम के थ्रू आपको दिख रहा होगा दैट योर पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैव आउट परफॉर्म्ड द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स एक्सेप्ट फॉर इन द फाइनेंशियल ईयर 2016. 2016 के अलावा हर जगह इट इज़ द पब्लिक सेक्टर बैंक्स जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है. अब इन्होंने अच्छा कैसे परफॉर्म किया है इन केस ऑफ लेबर कॉस्ट एफिशिएंसी? इट मे बी बिकॉज ऑफ सर्टन यूज ऑफ कॉस्ट एफिशिएंट टेक्निक्स. मे बी उन्होंने अपने अकाउंटिंग ठीक करी है, कॉस्ट रिडक्शन पे काम किया है, या फिर जैसे उन्होंने बैंकिंग बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट मॉडल को ज़्यादा अपनाया है, तो एजेंट्स के थ्रू उनके यहाँ मोर डिपॉजिट्स आ रहे हैं, मोर लोन वो दे पा रहे हैं लोगों को. तो इफ़ यू टॉक अबाउट the efficiency part as well, labor efficiency की भी बात करें तो it is the public sector banks that have been performing well. अब आते हैं counter cyclical role of public sector banks. counter cyclical role, जैसे मैंने आपको explain किया कि ऐसा नहीं कि अगर बहुत ज़्यादा boom है या बहुत ज़्यादा recession की situation है, आप एक ही तरीके, मतलब अब उस way से act कर रहे हो. suppose recession का है तो आपने बस प्राइवेट लोगों को, बोरोवर्स को लोन प्रोवाइड कर रहे हो. और इफ़ यू टॉक अबाउट द पब्लिक सेक्टर बैंक, ये फ्लक्चुएशन को कम करने की कोशिश करता है. कैसे? ये अगर सपोज रिसेशन आ गई इंडस्ट्रियल सेक्टर में, तो ऐसा नहीं कि वो उस सेक्टर को छोड़ ही देगा. इट विल कंटिन्यू टू प्रोवाइड लोन्स वॉट एवर इट वॉज प्रोवाइडिंग. बट प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के केस में ऐसा होता नहीं है, ठीक है. तो अगर हम डेटा देखें, सो एग्रीकल्चर इज़ योर ब्लू, इंडस्ट्री, पर्सनल लोन्स एंड ऑल अदर्स. तो अब देखो यहाँ है आपका लक्ष्मण रेखा, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है प्राइवेट बैंक्स को, एंड दिस रिप्रेजेंट्स योर पब्लिक सेक्टर बैंक. तो अगर आप एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री
को देखो, क्योंकि दीज आर द टू सेक्टर्स विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम द इकोनॉमिक ग्रोथ परस्पेक्टिव, और काफ़ी चैलेंजिंग एरिया होता है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि इंडस्ट्रियल सेक्टर को कम्प्लीटली इग्नोर कर देते हैं, लोन्स हम उनको देते ही नहीं हैं। सिमिलरली इज़ द केस विद द एग्रीकल्चर सेक्टर। अगर हम पब्लिक सेक्टर बैंक्स की बात करें तो अराउंड 58-60% इनकी जो लेंडिंग है, या फिर आप कह लो 45-50% जो इनकी लेंडिंग है, वो एग्रीकल्चरल और इंडस्ट्रियल सेक्टर्स को दिया जाता है। पर वी टॉक अबाउट द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, ये 40% से भी कम है, इट इज़ अराउंड 35%। मोर ऑफ द लेंडिंग इज फॉर द पर्सनल लोन्स या फिर अदर लोन्स। आप देख रहे हो इसका लेंथ, पर्सनल लोन्स ये ज़्यादा प्रोवाइड करते हैं एज कम्पेयर टू द पब्लिक सेक्टर बैंक्स, वेयर बाय पब्लिक सेक्टर बैंक्स फोकसेस मोर ऑन एग्रीकल्चरल एंड इंडस्ट्रियल सेक्टर। इस वे से इनकी जो शेयर ऑफ क्रेडिट है, सेक्टरल शेयर ऑफ क्रेडिट है, दिस शोज दैट दे आर मोर काउंटर साइक्लिकल इन नेचर एज कम्पेयर टू द पब्लिक सेक्टर एज कम्पेयर टू द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स। प्राइवेट सेक्टर बैंक्स ज़्यादातर पर्सनल लोन्स को ध्यान देता है, एंड देयरफॉर इट इज़ सेट कि जो हमारे प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है वो प्रो साइक्लिकल इन नेचर है, फ्लक्चुएशन को और बढ़ावा देता है, ठीक है। बट हमारे जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं वो टोटली ऑपोजिट है, और उनकी वजह से ही जो स्टेबिलिटी है, जो रेजिलियंस है, मैक्रो इकोनॉमिक रेजिलियंस है, वो प्रोवाइड होती है हमारे इकोनॉमी। नाउ लेट्स टॉक अबाउट इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग। अब आप सबको पता है इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग इज सच अ क्रिटिकल कंसेप्ट, और कितना इम्पॉर्टेंट है फॉर एन इकोनॉमी टू बी अ डेवलप्ड इकोनॉमी। हम डेवलपिंग इकोनॉमी है, क्यों? बिकॉज वी आर नॉट डेवलप्ड इन टर्म्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, इन टर्म्स ऑफ अदर सेक्टर्स, इंडस्ट्रियल सेक्टर्स, ठीक है। अगर हम शेयर देखें प्राइवेट सेक्टर बैंक्स की, प्राइवेट और पब्लिक की, तो क्लियरली विजिबल है, इट इज़ क्लियरली विजिबल दैट द पब्लिक सेक्टर बैंक्स आर हैविंग अ लायन शेयर इन इट्स इन प्रोवाइडिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लेंडिंग। और इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस को एज अ बॉटल नेक भी देखा जाता है, क्योंकि बहुत सारे कंपनीज नहीं प्रोवाइड करते, बैंक्स नहीं प्रोवाइड करते, क्यों? क्योंकि जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग होती है ये लंबे पीरियड के लिए होती है, कोई एक साल, दो साल, पाँच साल के लिए नहीं, 10 साल, 20 साल, 30-30 साल के लिए ये लोन प्रोवाइड किया जाता है। रोड्स कंस्ट्रक्ट करने हैं या फिर कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड बनाना है, कैनल्स आपको बनाने हैं या फिर डैम एस्टेब्लिश करना है, तो वहाँ पे पैसा भी बहुत ज़्यादा लगता है, और जब तक पूरी रिकवरी नहीं होती, वर्किंग जो आपकी वर्किंग कैपिटल है वो भी बहुत हाई होता है इस केस में, कहीं ना कहीं एक बॉटल नेक है। एंड इट इज़ पब्लिक सेक्टर बैंक जिसकी वजह से जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो पा रही है, इट इज़ बिकॉज ऑफ दिस पब्लिक सेक्टर बैंक्स ओनली। नाउ इफ यू टॉक अबाउट मार्केट कॉन्फिडेंस, अब मार्केट कॉन्फिडेंस को हम जज कर पाएंगे बाय लुकिंग एट सर्टन सिनारियोज जहाँ पे हमारी जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी वो इतनी अच्छी नहीं थी। लेट्स टॉक अबाउट द ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस ऑफ 2008 में जो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, वहाँ पे ये देखा गया था कि लोगों ने जिनकी डिपॉजिट से बैंक रन की सिचुएशन हो गई थी, लोगों ने प्राइवेट बैंक से अपने पैसे निकाल निकाल के पब्लिक सेक्टर बैंक्स में डिपॉजिट करने लग गए थे। व्हाई वेर दे डूइंग इट? इज़ इट बिकॉज कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स ज़्यादा रेजिलिएंट थे, ज़्यादा स्ट्रांग थे? मे बी नॉट, बिकॉज उस टाइम पे ये गवर्नमेंट गारंटीज़ प्रोवाइड किए गए थे, राइट? जब ये फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था, गवर्नमेंट गारंटीज़ वे प्रोवाइडेड इन द पब्लिक सेक्टर बैंक्स, देयरफॉर पीपल स्टार्टेड विदड्रॉइंग देयर मनी फ्रॉम द प्राइवेट बैंक्स एंड दे स्टार्टेड शिफ्टिंग इट टू द पब्लिक सेक्टर बैंक्स। उसके अलावा ये भी देखा गया था, बट ऐसा ज़रूरी नहीं था कि सारों ने ऐसा किया। इट हैपन्ड बिकॉज देयर वर सर्टन वीक बैंक्स। अब ये वीक बैंक्स आपके पब्लिक भी हो सकते हैं, प्राइवेट भी हो सकते हैं। लोगों ने वीक बैंक से पैसे निकाल के मोर स्ट्रॉन्ग बैंक्स में पैसे डिपॉजिट किए थे। नाउ दिस स्ट्रॉन्ग बैंक्स कुड हैव बीन योर पब्लिक बैंक्स और योर प्राइवेट बैंक्स। तो ये देखा गया था कि जो इन्होंने पैसे निकाले थे, एक तो गवर्नमेंट गारंटीज़ की वजह से पब्लिक सेक्टर बैंक्स की तरफ जा रहे थे, दूसरे लोग ऐसे भी थे जिन्होंने पैसे निकाल के, चाहे वो पब्लिक बैंक में था या प्राइवेट बैंक में था, उन्होंने निकाल के स्ट्रॉन्गर बैंक्स में डिपॉजिट किया, क्योंकि उनको पता था कि दीज आर द स्ट्रॉन्ग बैंक्स दैट वुड बी रेजिलिएंट इनफ टू टैकल द फाइनेंशियल क्राइसिस, दैट इज़ द ऑनगोइंग फाइनेंशियल क्राइसिस। इसके अलावा अगर हम बात करें मार्केट कॉन्फिडेंस की, तो आपको पता होगा कि लोगों की जो कॉन्फिडेंस है वो पब्लिक बैंक्स पे ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू द प्राइवेट बैंक्स।
ये कैसे मैं बोल रही हूँ, इट इज़ बेस्ड ऑन दिस टेबल. अब इस टेबल के थ्रू आप देख सकते हो दैट पब्लिक सेक्टर बैंक्स इन द ईयर 2022 फाइनेंशियल ईयर 2022 वर एबल टू रेज अराउंड 50 crore रुपीज़ थ्रू प्राइवेट प्लेसमेंट. प्राइवेट प्लेसमेंट इज थ्रू पीपल, कुछ लोगों को इन्वाइट किया प्राइवेटली और फिर उनके थ्रू पैसे या रिसोर्सेज रेज करे. तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स वर एबल टू रेज मोर ऑफ द मनी. क्यों कर पाए वो ऐसा? बिकॉज लोगों की, पब्लिक की जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ज़्यादा है इन पब्लिक सेक्टर बैंक्स एज कम्पेयर टू द प्राइवेट सेक्टर बैंक्स. तो ये कहा जा सकता है कि जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं या फिर डिपॉजिटर्स हैं, दे वैल्यू द हेल्थ ऑफ द बैंक्स एंड नॉट वेदर इट इज़ पब्लिक और प्राइवेट. बट इन जनरल आप देखोगे तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स पे लोगों का भरोसा कुछ ज़्यादा है. ठीक है, तो ये सब को ध्यान में रखते हुए क्या आप बोल सकते हो कि हमें प्राइवेटाइजेशन करना ही चाहिए? इसके अलावा अगर हम बात करें तो प्राइवेटाइजेशन की बात कब से शुरू हुई? तो जब हमारा 1991 में BOP क्राइसिस हुआ था उसके बाद से ही प्राइवेटाइजेशन की बात शुरू हुई. और अगर हम ईयर 1969 की बात करें तो 1969 में हमने बैंक्स को नेशनलाइज किया था. कैन यू बिलीव 1969 में बैंक नेशनलाइजेशन हुआ था. एंड 1991 आते आते हमने बोला कि नहीं भाई, अब हमें प्राइवेटाइजेशन करना है क्योंकि प्राइवेट बैंक्स आर मोर एफिशिएंट. तो ये रिपोर्ट या ये आर्टिकल यही दर्शाना चाहता है कि ऐसा नहीं है कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स आर कम्प्लीटली रिलेक्टेंट. अगर आप अपने वेरिएबल्स को चेंज करो, अगर आप एफिशिएंसी देखो, लेबर एफिशिएंसी देखो, या फिर अगर आप एफिशिएंसी इस कंटेक्स में देख रहे हो कि प्रॉफिट कितना है, तो ऑब्वियसली प्राइवेट सेक्टर बैंक्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं. बट अगर सोशल व्यू से अगर आप देखो कि सोशल कॉस्ट, सोशल वेलफेयर कौन ज़्यादा प्रोवाइड कर रहा है, फाइनेंशियल इंक्लूजन कौन ज़्यादा प्रोवाइड कर रहा है, इन दैट पैरामीटर इट इज़ द पब्लिक सेक्टर बैंक्स दैट हैव आउटवेड एवरीथिंग. और बाकी अगर हम बात करें रूरल सेक्टर्स की, एग्रीकल्चरल सेक्टर्स की, तो जितने भी हमारे RRBs हैं या SFBs हैं, रीजनल रूरल बैंक्स और स्मॉल फाइनेंस बैंक, उनकी शेयर विद टाइम डिक्रीज हो रहा है. बट पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैव इंक्रीजिंगली स्टार्टेड गिविंग लोन्स टू दिस वल्नरेबल सेक्टर जिनको बहुत आसानी से लोन नहीं मिल पाता. तो ये रिपोर्ट यही बताता है, यही दर्शाता है कि आप करो, प्राइवेटाइजेशन करो, बट इन अ वेरी ग्रेजुअल मैनर. और ये ध्यान में रखते हुए करो कि ऐसा ना हो कि आप बस प्रॉफिट की तरफ देख रहे हो और बाकी जो सेक्टर्स हैं वो रह जाएं. ठीक है, अगर हम PSL में भी देखें तो वहाँ पे सर्टिफिकेट ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं हमारे प्राइवेट सेक्टर, पर ये केस नहीं है पब्लिक सेक्टर बैंक्स के. उसके अलावा बहुत सारे पब्लिक सेक्टर बैंक्स को मर्ज किया गया था, आपने न्यूज़ पढ़ा होगा. अब मर्जर इज़ अ डिफरेंट कंसेप्ट. मर्ज करने से क्या हुआ, ये जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो गए, और ज़्यादा रेजिलियंट हो गए, राइट? पर एंटायरली हैविंग ऑल द बैंक्स प्राइवेटाइज वुड बी वेरी डिफ़िकल्ट. और ऐसा ना हो कि वो एक वॉइड सा स्पेस क्रिएट करते इन आर इकोनॉमी. तो दिस वॉज ऑल दैट आई इंटेंडेड टू डिस्कस विथ यू. आई होप आपको समझ आया होगा. और ये जो 4-5 पॉइंट्स है, जैसे नंबर ऑफ ब्रांचेज, नंबर ऑफ ATMs, नंबर ऑफ बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स, या फिर आप लेबर एफिशिएंसी की बात कर सकते हो, इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग की बात कर सकते हो. सो इन ऑल ऑफ दीज आपने ये देखा होगा कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स ने अच्छा परफॉर्म किया है. और ये पॉइंट्स ऐसे हैं जो आप अगर इंटरव्यूअर के सामने रखते हो विथ द फैक्ट दैट RBI ने खुद ये सारी चीज़ें मेंशन की इन वन ऑफ इट्स बुलेटिन, वुड गिव यू एन एज ओवर अदर्स. सो आई होप यू लाइक द सेशन. दिस वॉज ऑल फॉर टुडे. टेक केयर एंड गुड बाय.